भाग 2। आशा। उषा सुनहले तीर बरसती जय लक्ष्मी सी उदित हुई। उधर पराजित काल रात्रि भी जल में अंतर्निहित हुई। वो विवर्ण मुख त्रस्त प्रकृति का आज लगा हंसने फिर से। वर्षा बीती हुआ शिष्टि में शरद विकास नए सिर से। नव कोमल आलोक बिखरता हिम संस्कृति पर भर अनुराग। सित सरोज पर क्रीड़ा करता जैसे मधुमय पीक पराग। धीरे धीरे हिम आच्छादन हटने लगा धरातल से। जगी वनस्पतियां अलसाई मुख धोती शीतल जल से। नेत्र निमीलन करती मानो प्रकृति प्रबुद्ध लगी होने। जलधि लहरियों की अंगड़ाई बार बार जाती सोने। सिंधु सेज पर धरा बधु अब तनिक संकुचित बैठी सी। प्रलय निशा की हलचल स्मृति में मान किए सी ऐठी सी। देखा मनु ने वो अतिरंजित विजन का नव एकांत। जैसे कोलाहल सोया हो हिम शीतल जड़ता सा शांत। इंद्र नीलमणि महाचषक था सोम रहित उल्टा लटका। आज पवन मृदु सांस ले रहा जैसे बीत गया खटका। वो विराटता हेम घोलता नया रंग भरने को आज। कौन हुआ ये प्रश्न अचानक और कौतूहल का था राज। विश्वदेव सविता या पूषा सोम मरुत चंचल पवमान। वरुण आदि सब घूम रहे हैं किसके शासन में अम्लान। किसका था भ्रूभंग प्रलय सा जिसमें ये सब विकल रहे। अरे प्रकृति के शक्ति चिन्ह ये फिर भी कितने निबल रहे। विकल हुआ सा कांप रहा था सकल भूत चेतन समुदाय। उनकी कैसी बुरी दशा थी वो थे विवश और निरुपाय। देव न थे हम और ना ये हैं सब परिवर्तन के पुतले। हाँ की गर्व रथ में तुरंग सा जितना जो चाहे जुतले। महानील इस परम व्योम में अंतरिक्ष में ज्योतिर्मान। ग्रह नक्षत्र विद्युत कण किसका करते से संधान। छिप जाते हैं और निकलते आकर्षण में खिंचे हुए। तृण विरोध लय लहे हो रहे किसके रस से सिंचे हुए। सिर नीचा कर किसकी सत्ता सब करते स्वीकार यहाँ। सदा मौन हो प्रवचन करते जिसका वो अस्तित्व कहाँ। हे अनंत रमणी कौन तुम ये मैं कैसे कह सकता। कैसे हो क्या हो इसका तो भार विचार न सह सकता। हे विराट हे विश्वदेव तुम कुछ हो ऐसा होता भान। मंद्र गंभीर धीर स्वयं संयुत यही कर रहा सागर गान। ये क्या मधुर स्वप्न सी झिलमिल सदैव हृदय में अधिक अधीर। व्याकुलता सी व्यक्त हो रही आशा बनकर प्राण समीर। ये कितनी स्प्रहणी बन गई मधुर जागरण सी छविमान। स्मृति की लहरों से उठती है नाच रही जो मधुमय तान। जीवन जीवन की पुकार है खेल रहा है शीतल दा। किसके चरणों में नत होता नव प्रभात का शुभ उत्साह। मैं हूँ ये वरदान सदृश क्यों लगा गूंजने कानों में। मैं भी कहने लगा मैं रहूं शाश्वत नभ के गानों में। ये संकेत कर रही सत्ता किसकी सरल विकासमयी। जीवन की लालसा आज क्यों इतनी प्रखर विलासमयी। तो फिर क्या मैं जीऊं और भी जीकर क्या करना होगा। देव बता दो अमर वेदना लेकर कब मरना होगा। एक यवनिका हटी पवन से प्रेरित माया पट जैसी। और आवरण मुक्त प्रकृति थी हरी भरी फिर भी वैसी। स्वर्ण शलियों की कलमें थी दूर दूर तक फैल रही। शरद इंदिरा के मंदिर की मानो कोई गैल रही। विश्व कल्पना सा ऊंचा वो सुख शीतल संतोष निदान। और डूबती सी अचला का अवलंबन मणिरत्न निधान। अचल हिमालय का शोभनतम लता कलित शुचि सानु शरीर। निद्रा में सुख स्वप्न देखता जैसे पुलकित हुआ अधीर। उमड़ रही जिसके चरणों में नीरवता की विमल विभूति। शीतल झरनों की धाराएं बिखराती जीवन अनुभूति। उस असीम नीले अंचल में देख किसी की मृदु मुस्कान। मानो हंसी हिमालय की है फूट चली करती कलगान। शिला संधियों से टकरा कर पवन भर रहा था गुंजार। उस दुर्बेंद अचल दृढ़ता का करता चारण सुदृश प्रचार। संध्या घनमाला की सुंदर ओढ़े रंग बिरंगी छींट। गगन चुंबिनी शैल श्रेणियां पहने हुए तुषार किरीट। विश्व मौन गौरव महत्व की प्रतिनिधियों से भरी विभा। इस अनंत प्रांगण में मानो जोड़ रही हैं मौन सभा। वो अनंत नीलिमा व्योम सी जड़ता सी जो शांत रही। दूर दूर ऊंचे से ऊंचे निज अभाव में भ्रांत रही। उसे दिखती जगती का सुख हंसी और उल्लास अजान। मानो तुंग तुरंग विश्व की हिमगिरी की वो सुदर उठान। थी अनंत की गोद सदृश जो विस्तृत गुहा वहां रमणी। उसमें मनु ने स्थान बनाया सुंदर स्वच्छ और वर्णी। पहला संचित अग्नि जल रहा पास मलिन द्युति रवि कर से। शक्ति और जागरण चिन्ह सा लगा धधकने अब फिर से। जलने लगा निरंतर उनका अग्निहोत्र सागर के तीर। मनु ने तप में जीवन अपना किया समर्पण होकर थी।
सजग हुई फिर से सुर संकृति, देव यजन की वर माया, उन पर लगी डालने अपनी कर्मयी शीतल छाया। उठे स्वस्थ मनु ज्यों उठता है क्षितिज बीच अरुणोदय कांत, लगे देखने लुब्ध नयन से प्रकृति विभूति मनोहर शांत। पाक यज्ञ करना निश्चित कर लगे शालियों को चुनने, उधर वही ज्वाला भी अपना लगी धूम पट थी बुनने। शुष्क डालियों से वृक्षों की अग्नि अर्चिया हुई समिद्ध, आहुति के नव धूम गंध से नभ कानन हो गया समृद्ध। और सोचकर अपने मन में जैसे हम हैं बचे हुए, क्या आश्चर्य और कोई हो जीवन लीला रचे हुए। अग्निहोत्र अवशिष्ट अन्न कुछ कहीं दूर रख आते थे, होगा इसमें तृप्त अपरिचित समझ सहज सुख पाते थे। दुख का गहन पाठ पढ़कर अब सहानुभूति समझते थे, नीरवता की गहराई में मग्न अकेले रहते थे। मनन किया करते वो बैठे ज्वलित अग्नि के पास, वहां एक सजीव तपस्या जैसे पतझड़ में करवास रहा। फिर भी धड़कन कभी हृदय में होती चिंता कभी नवीन, यूं ही लगा बीतने उनका जीवन अस्थिर दिन दिन दीन। प्रश्न उपस्थित नित्य नए थे अंधकार की माया में, रंग बदलते जो पल पल में उस विराट की छाया में। अर्ध प्रस्फुटित उत्तर मिलते प्रकृति सकर्मक रही समस्त, निज अस्तित्व बना रखने में जीवन आज हुआ था व्यस्त। तप में निरत हुए मनु नियमित कर्म लगे अपना करने, विश्व रंग में कर्म जाल के सूत्र लगे घन हो घिरने। उस एकांत नियति शासन में चले विवश धीरे धीरे, एक शांत स्पंदन लहरों का होता ज्यों सागर तीरे। विजन जगत की तंद्रा में तब चलता था सूना अपना, ग्रह पथ के आलोक वृत्त से काल जाल तनता अपना। प्रहर दिवस रजनी आती थी, चल जाती संदेश विहीन, एक विराग पूर्ण संस्कृति में जो निष्फल आरंभ नवीन। धवल मनोहर चंद्र बीप से अंकित सुंदर स्वच्छ निशीथ, जिसमें शीतल पवन गा रहा पुलकित ही पावन उद्दीत। नीचे दूर दूर विस्तृत था उर्मिल सागर व्यथित अधीर, अंतरिक्ष में व्यस्त उसी सा चंद्रिका निधि गंभीर। खुली उसी रमणी दृश्य में अलस चेतना की आंखें, हृदय कुसुम की खिली अचानक मधु से वो भीगी पांखें। व्यक्त नील में चल प्रकाश का कंपन सुख बन बजता था, एक अंतिद्री स्वप्न लोक का मधुर रहस्य उलझता था। नव हो जगी अनादि वासना मधुर प्राकृतिक भूख समान, चिर परिचित सा चाह रहा था द्वंद्व सुखद करके अनुमान। दिवा रात्रि या मित्र वरुण की बाला का अक्षय श्रृंगार, मिलन लगा हंसने जीवन के उर्मिल सागर के उस पार। तब से संयम का संचित बल त्रिषित और व्याकुल था आज, अट्टहास कर उठा रिक्त का वो अधीर तमसू नाराज। धीर समीर परस से पुलकित विकल हो चला शांत शरीर, आशा की उलझी अलकों से उठी लहर मधुगंध अधीर। मधु का मन था विकल हो उठा संवेदन से खाकर चोट, संवेदन जीवन जगती को जो कटुता से देता घोंट। आह कल्पना का सुंदर जगत मधुर कितना होता, सुख सपनों का दल छाया में पुलकित हो जगता सोता। संवेदन का और हृदय का ये संघर्ष ना हो सकता, फिर अभाव असफलताओं की गाथा कौन कहाँ बकता। कब तक और अकेले कह दो मेरे जीवन बोलो, किसे सुनाऊं कथा कहो मत अपनी निधि न व्यर्थ खोलो। तम के सुंदर तम रहस्य हे कांति किरण रंजित तारा, व्यथित विश्व के सात्विक शीतल बिंदु भरे नवरस धारा। आतप तापित जीवन सुख की शांतिमयी छाया के देश, हे अनंत की गणना देते तुम कितना मधुमय संदेश। आह शून्यते चुप होने में तू क्यों इतनी चतुर हुई, इंद्रजाल जननी रजनी तू क्यों अब इतनी मधुर हुई। जब कामना सिंधु तट आई ले संध्या का तारा दीप, फाड़ सुनहली साड़ी उसकी तू हंसती क्यों अरि प्रतीप। इस अनंत काले शासन का वो जब उच्छृंखल इतिहास, आंसू और तुम घोल लिख रही तू सहसा करती मृदुहास। विश्व कमल की मृदुल मधु करी रजनी तू किस कोने से, आती चूम चूम चल जाती पड़ी हुई किस टोने से। किस दिंगत रेखा में इतनी सिंचित कर सिसकी सी सांस, यों समीर मिस हाँफ रही सी चली जा रही किसके पास। विकल खिलखिलाती है क्यों तू इतनी हसीन व्यर्थ बिखेर, तो इन कणों फेनिल लहरों में मच जावेगी फिर अधीर। घूंघट उठा देख मुस्कियाती किसे ठिठकती सी आती, विजन गगन में किसी भूल सी किसको स्मृति पथ में लाती। रजत कुसुम के नव पराग सी उड़ा न दे तू इतनी धूल, इस ज्योत्सना की अरी बावली तू इसमें जावेगी भूल। पगली हूं संभाल ले कैसे छूट पड़ा तेरा अंचल, देख बिखरती है मणिराजी अरि उठा बेसुध चंचल। फटा हुआ था नील वसन क्या ओ अयौवन की मत वाली, देख अकिंचन जगता लुटता तेरी छवि भोली भाली। ऐसे अतुल अनंत विभव में जाग पड़ा क्यों तीव्र विराग,
या भोली सी खोज रही कुछ जीवन की छाती के दाग। मैं भी भूल गया हूं कुछ, हाँ स्मरण नहीं होता क्या था, प्रेम वेदना भ्रांति या कि क्या, मन जिसमें सुख सोता था। मिले कहीं वो पड़ा अचानक, उसको भी ना लुटा देना, देख तुझे भी दूंगा तेरा भाग, ना उसे भुला देना। ज्ञान रक्त